हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? अगर आपको आपका टाइम किसी इंटरेस्टिंग चीज़ पे लगाना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आज का हमारा टॉपिक है कि ट्रांसफार्मर में हमिंग नॉइज़ क्यों प्रोड्यूस होता है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। तो आज हम बात करने वाले हैं कि ट्रांसफार्मर में हमिंग साउंड क्यों आता है। तो ये साउंड आप सुन रहे हो, ये साउंड है हमिंग नॉइज़, और इसको हम मेज़र भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हो 65 के नज़दीक जा रहा है। तो अब हम बात करेंगे कि ये प्रोसेस एक्चुअली होती कैसे है। तो ये जो एक कोर है उस पर वाइंडिंग लपेटी जाती है और उस वाइंडिंग के दो टर्मिनल पर हम सप्लाई देते हैं। तो होता क्या है कि जब कोर जो है वो हमारा पतली पतली शीट से बना हुआ होता है और वो सीट सेपरेटली इंसुलेटेड होती है, और वो सीट्स जो सेपरेटली इंसुलेटेड है उसको आपस में चिपकाया जाता है। फिर भी उसके बीच में कोई एयर गैप थोड़ी सी रह जाती है, जिसकी वजह से हमिंग नॉइज़ प्रोड्यूस होता है। तो जब कोर में जब जो शीट्स है उसके बीच में थोड़ी सी एयर गैप रह जाती है, या फिर ट्रांसफार्मर में जो शीट्स है उसको सही से टाइट नहीं किया जाता, और जब कोर में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, तो क्या होता है कि ट्रांसफार्मर में वाइब्रेशन क्रिएट होता है। वो वाइब्रेशन क्यों क्रिएट होता है कि जब वो जो कोर है वो सडनली अप एंड डाउन डायमेंशन अपना चेंज करता रहेगा, इसके कारण ट्रांसफार्मर में वाइब्रेशन क्रिएट होती है। हमारे ट्रांसफार्मर में जो हमिंग साउंड प्रोड्यूस होता है वो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट के कारण प्रोड्यूस होता है। अब ये मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट क्या है? तो जब हमारे ट्रांसफार्मर में जो 3 लाइन आती है RYB, वो हमारे वाइंडिंग्स में जाती है, और वाइंडिंग से जो फ्लक्स है वो सडनली इंक्रीज एंड डिक्रीज होता रहेगा, क्योंकि जब वो हमारा आ रहा है अल्टरनेटिंग करंट, और अल्टरनेटिंग करंट सडनली पॉजिटिव एंड नेगेटिव जाता रहता है। तो उसके कारण ट्रांसफार्मर में वाइब्रेशन क्रिएट होता है, तो उसको बोलते हैं मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट। तो अब हम ट्रांसफार्मर में से ये हमिंग साउंड जो आ रहा है उसको रिड्यूस कैसे कर सकते हैं। तो हम कोर को ज़्यादा टाइट कर सकते हैं, या तो फिर ट्रांसफार्मर की बॉडी को साउंड प्रूफ बना सकते हैं। तो ऐसे हम ट्रांसफार्मर में से साउंड को रिड्यूस कर सकते हैं, और वो रिड्यूस भी कितना हो सकता है, 10 या 20 डेसिबल तक वो रिड्यूस हो सकता है साउंड। अगर आपके दिमाग में ट्रांसफार्मर के रिलेटेड कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।